गाइस आज मुझे मेरे खेत पे ये वाला रिमोट मिला और बस इतना ही नहीं, इसके सामने तो एक टूटा फूटा हेलीकॉप्टर भी मिल गया। लेकिन गाइस इसका तो पंखुड़ी ही नहीं, वो भी आगे मिल गया और इन सबको लेकर मैं सीधा अपने घर पर आ गया। लेकिन गाइस इसे जंगल में किसने फेंक दिया? अरे अब जो भी हो जाए, अब तो ये मेरा हो गया है। लेकिन इसका मैं करूँ क्या? चलो इस वाले रिमोट से इस वाले हेलीकॉप्टर को चला कर देखते हैं। अरे देखा, आप तो फिर से लाइक करना भूल गए। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, शर्माने का कोई बात नहीं है। और अभी मैं सबसे पहले इस वाले हेलीकॉप्टर की पंखुड़ी को लगा लेता हूँ, बाद में इस वाले रिमोट से चलाकर देखेंगे इसे। लेकिन गाइस इससे तो कोई रिएक्शन ही नहीं दे रहा, ये रिमोट इसका नहीं है। और इसे चलाने के लिए आप लोगों को कुछ जमीन पर इस तरीके से चलाना है, ये तो पंखुड़ी भी चल रहा है।